एक घने जादुई जंगल के बीच, जहाँ सूरज की किरणें पत्तों से छनकर सोने से चमकती थीं, वहीं एक नन्हा सा लकड़ी का घर था। उस घर में रहती थीं 3 छोटी प्यारी बौनी परियां, ब्रिम, फ्लिक और तुल्ला। उनकी मनचमचमाती आंखें, गुलाबी गाल और रेशमी पंख उन्हें किसी सपने जैसा बनाते थे। हर रात जुगनुओं की रोशनी में वे मिलकर कोई न कोई नया चमत्कार रचती थीं। उनका वो छोटा सा घर फूलों और बेलों से ढका था और अंदर से वह किसी परी कथा के महल से कम नहीं लगता था। बहुत समय पहले की बात है। जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव था। वहाँ एक गरीब मोचियन रहता था जिसका नाम था एल्ड्रिन। एल्ड्रिन बहुत मेहनती था, लेकिन उसके बनाए जूते सुंदर नहीं लगते थे। ग्राहक उसके पास आते, जूते देखते और बिना खरीदे चले जाते। काश मैं भी सुंदर जूते बना पाता, लेकिन मेरे हाथों में वो हुनर ही नहीं। कभी कभी किस्मत इतनी बेरहम होती है कि इंसान सब कुछ खो देता है, अपना घर, अपना परिवार, यहाँ तक कि खुद पर विश्वास भी। यह है एल्ड्रिन, एक गरीब मोची जिसकी जिंदगी में कभी खुशियों की चमक थी, लेकिन आज सिर्फ अकेलापन और तन्हाई है। कभी उसके पास अपना परिवार था, एक सुंदर घर था और सबसे जरूरी प्यार और अपनापन था, लेकिन किस्मत ने सब कुछ छीन लिया। तुम्हारे साथ रहकर हमें सिर्फ दुख मिला है, मैं अब और नहीं सह सकती। पहले प्यार छोड़ा, फिर समाज ने भी उसे ठुकरा दिया। अब उसकी दुनिया सिर्फ पुराने जूतों और दर्द भरी यादों तक सिमट गई थी। गरीबी इतनी थी कि कभी कभी उसे खाने के लिए रोटी भी नहीं मिलती, लेकिन फिर भी उसने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। हर दिन वह खुद से एक ही सवाल पूछता, क्या मेरी किस्मत कभी बदलेगी? उसे नहीं पता था कि अंधेरे के बाद रोशनी जरूर आती है और उसकी जिंदगी में एक जादुई मोड़ आने वाला था। फिर एक रात जब चांद की चांदनी धरती पर उतर रही थी, कुछ जादुई होने वाला था। 3 छोटी बौनी परियां, ब्रिम, फ्लिक और तुल्ला, जंगल से उड़ती हुई मोची की दुकान में आ गईं। परियों की झिलमिलाती परछाइयां मोची की दुकान के बाहर हल्की हंसी सुनाई देती है। बेचारा, ये कितना मेहनत करता है, लेकिन इसे कोई मदद नहीं मिलती। चलो हम इसकी मदद करें। परियों ने जादू किया और पुराना चमड़ा चमकदार और मुलायम बन गया। फिर उनके छोटे हाथों से उन्होंने सुंदर जूते बनाए। उन पर सोने की कढ़ाई हो गई और वे इतने शानदार बन गए कि राजा भी उन्हें पहनना चाहे। सुबह जब एल्ड्रिन जागा तो उसने देखा उसकी टेबल पर सबसे सुंदर जूते रखे थे। मोची की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। वह जूतों को छू कर देखता है। बाहर से एक अमीर व्यापारी दुकान में आता है, जूते देखता है और तुरंत खरीद लेता है। ये जूते तो किसी शाही दरबार के लायक हैं। मुझे ये चाहिए। पहली बार एल्ड्रिन की दुकान में किसी ने खुशी खुशी जूते खरीदे। अगले दिन फिर वही हुआ और फिर हर रात। धीरे धीरे मोची अमीर बन गया। रात का सन्नाटा था। हल्की चांदनी खिड़की से छनकर दुकान में आ रही थी। मोची अपने अधूरे जूतों को देखकर सोच में पड़ा था। आखिर कौन कर रहा था ये जादू? कौन थे वे अनदेखे हाथ जो रातों रात उसके जूतों को शानदार बना देते थे? मोची टेबल के पास जाकर धीरे से अधूरे जूते छूता है। अचानक चमड़ा हल्की सुनहरी रोशनी से जगमगाने लगता है। वह चौंक कर पीछे हट जाता है, आंखों में हैरानी और अविश्वास। ये कैसे हो सकता है? कल तक ये चमड़ा साधारण था, अब इसमें ये चमक कैसे आ गई? वह दुकान के फर्श पर छोटे छोटे चमकीले पैरों के निशान देखता है जो खिड़की की ओर जा रहे थे। धीरे धीरे वह निशानों का पीछा करता है और खिड़की के पास पहुंचता है। धीरे धीरे मोची ने खिड़की से बाहर झांका और जो उसने देखा उससे उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। बाहर घने पेड़ों के बीच 3 छोटी छोटी परियां दिखाई दी। उनके नन्हे नन्हे पंख हल्की रोशनी में चमक रहे थे। वे आपस में हंस रही थीं। उनकी हथेलियों में जादुई सुनहरी धूल थी जिससे वे हर रात जूतों को सुंदर बनाती थीं। तो ये थे मेरे अज्ञात शुभचिंतक, मेरी तकदीर के नन्हे सितारे। एक परी मुड़कर देखती है, हल्की मुस्कान देती है। फिर अचानक तीनों परियां जादुई धूल उड़ाते हुए अंधेरे में गायब हो जाती हैं। मोची खिड़की से दूर हटता है। उसकी आंखों में कृतज्ञता और विस्मय के आंसू छलक रहे थे। एल्ड्रिन ने सोचा, परियों ने मेरी मदद की, अब मेरी बारी है। इन्हें भी कुछ खूबसूरत मिलना चाहिए। रात को उसने चमड़े की जगह वे छोटे रेशमी कपड़े टेबल पर रख दिए और सोने का नाटक किया। परियां अंदर आती हैं, कपड़े देखती हैं, आंखों में खुशी चमकती है। ये हमारे लिए है। परियां कपड़े पहनती हैं और अचानक उनके छोटे पारदर्शी पंख निकल आते हैं। वे चमकने लगती हैं। जैसे ही उन्होंने नए कपड़े पहने, एक अद्भुत जादू हुआ। अब वे सच्ची जादुई परियां बन गईं। परियां हवा में उड़ती हैं, हंसती हैं, चारों तरफ सुनहरी रोशनी फैलती है। धन्यवाद दोस्त, तुम्हारा दिल सब